दोस्तों कैसे हैं उम्मीद के खैरियत होंगे जी आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं जी आज लाडू को लेके आए हैं बाहर क्योंकि अंदर रूम में होती है इस वक्त गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो गई है जिस वजह से आज लाडू को और ब्रेवो को इकट्ठा ही दिया है लाडो के बांधने की वजह मेन वजह यही है कि जब भी लाडो के पास बच्चे 24 घंटे रहते हैं जिस वजह से वो फिर इसका थोड़ा थोड़ा दूध पीते रहते हैं उनमें से एक आधा जो मतलब थोड़ा सा बूखा रह जाता है और दूसरा जो होता है वो ज़्यादा पी लेते हैं तो अभी इसी तरह दूध पूरा उतर जाएगा तो जाके ख़ुद अपने हाथों से उसको दूध पिलाया जाएगा इस वजह से लाडो को ले आए जी बाहर ताकि ये आ, जो दरख्तों की छाएँ उसके नीचे भी बहुत इसके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा उत्तर मारे देखें माशाल्लाह बाहर आए हुए हैं सारे दाना वगैरह खा रहे हैं यहाँ सबसे ज़्यादा मुझे इनकी मौज यही है कि दाना वगैरह इन्हें खुद से नहीं डालना पड़ता क्योंकि माल के लिए जहाँ भैंसों के लिए जो भी वंडा वगैरह आता है जो छोटे छोटे ज़रात जो नीचे गिरते हैं वो ये उठा के खा लेते हैं माशाल्लाह से काफ़ी बेहतर भी हो रहे हैं जो इनमें से कुछ बच्चे भी हैं वो दिन दिन वो भी काफ़ी बेहतर होते जा रहे हैं माशाल्लाह चेक करें जी ये वाला जो हम कल एक नया लेके कर आए जी कबूतरी पहले वाली कबूतरी वो दूसरे कबूतर के साथ वो मिल नहीं रही थी जिस वजह से ये हमें एक्सचेंज करनी पड़ी ताकि हो सकता कि ये उनसे मिल जाए क्योंकि अभी इनका मौसम है बच्चों का अंडे वगैरह देंगे तो फिर आगे इनकी जो ब्रीडिंग और ज़्यादा होगी तो फिर आसा आसा में से और ज़्यादा करते जाएँगे ट्रैबो की जब हमने गेम करवाई है तो इसके थोड़ा सा ज़्यादा इसके निशान निशानी लगे जो अगला जानवर था उसके काफ़ी ज़्यादा कट लग गए थे वो भी आपको दिखाएंगे कल वाली वीडियो में तो इसके सिर्फ़ एक गाल पे थोड़ा सा निशान था तो अब काफ़ी कल मेडिसिन लगाई तो काफ़ी बेहतर हो गया है तो अभी ये हम सोच रहे हैं कि चार पाँच दिन तक एक दफ़ा दोबारा चेक करें तो ये आप लोगों ने ज़रूर कमेंट्स में बताना है कि दोबारा इसे पाँच छः दिन में दोबारा चेक करना चाहिए या हमें वेट करना चाहिए कि तीन से चार महीने या छः महीने लेकिन मेरे जो अपना ज़ाती राय है वो मेरी यही है कि मैं चाहता हूँ कि इसे एक दो दफ़ा चेक कर लें ताकि इसका एक जेन बन जाए कि हमने मैंने इस क्या करना है